बच्चे के नाक में से खर खर ऐसी आवाज आ रही है और बच्चा रात को सो नहीं पाता, नोज ब्लॉक होने की वजह से बहुत ही ज्यादा रोता है। तो इसका सॉल्यूशन क्या है? देखो, जब आजू बाजू की एयर ड्राई रहती है और वो बच्चा जब सांस लेता है तो वो सिक्रीशंस है वो जम जाते हैं, उसकी वजह से बच्चा अच्छे से सांस नहीं ले पाता। इसमें आप नॉर्मल जो सलाइन नेजल ड्रॉप आते हैं वो बच्चे के नाक में डाल सकते हो, उससे बच्चे का नोज वैसे ही क्लियर हो जाएगा। अगर उसके बाद भी नहीं होता है तो आपको उसका नेजल सक्शन करना पड़ेगा। कोई इसमें गलती क्या करता है कि इतने छोटे बच्चे को नेब्यूलाइजेशन दे देता है। जो नेब्यूलाइजेशन की बच्चे को जरूरत तब होती है जब बच्चे को एलआरटी है, मतलब लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का इंफेक्शन हो। बाकी कोई चीज में आपको नेब्यूलाइजेशन नहीं देना है, उसको सिर्फ सलाइन नेजल ड्रॉप डालोगे, उसका नाक खुल जाएगा तो शांत भी हो जाएगा और फीडिंग भी अच्छे से लेने लगेगा। तो ये इन्फॉर्मेशन आप हर पेरेंट के साथ शेयर कीजिए और ऐसी ही इन्फॉर्मेशन के लिए हमें फॉलो कीजिए। थैंक यू सो मच।